Hello. Good morning, friends, once again. I'm Dr. Hina Sanghani from H.E. Desai College, and here I'm there to give you the small PPT slide along with the explanation of analysis of frames part 2 on behalf of H.E. Desai College. Now, students, last time we have studied about the binder, solvent, and all the terminologies, and we have studied up to the flash point apparatus, that is flash point of the solvent. Now we will move forward to the next part. Now, dear students, we are into this. There are two types of components, that is volatile and non-volatile matter. Now, as far as volatile matter is concerned, we can say that it is solvent, and non-volatile matter, which we can consider it as a pigment. Now, for non-volatile matter, we have already studied in our previous slide that non-volatile matter is important in determining the properties of the paints and cost of the coating. Along with this, other properties we have already studied in our previous slide, that is weight per gallon and weight per water content. Now, students, we can see this graph. This table basically shows the four components, that is pigment, resin, solvent, and additive. Now here we can think about their comparative application in the industry. Now pigment, as far as pigment is concerned, its aesthetics are to give color, to give the gloss, to take the adhesion, to give the film strength, to show water resistance, to show corrosion resistance. Now, coming up to the next, that is resin. Resin properties are basically, they are providing the durability of the paint. They are giving adhesion, flexibility, color retention, abrasion, impact resistance. Now about solvent. Solvent, as far as application is concerned, it gives stability. इसका मतलब जैसे पेंट है तो पेंट स्टेबल होता है, जैसे बहुत सॉलिडिफाई जल्दी नहीं हो जाता, इट टेक्स सम टाइम. तो पेंट को एक पर्टिकुलर टाइम तक स्टेबल रहना होता है, नहीं तो फिर पेंट गाढ़ा होकर सूख जाता है. तो स्टेबिलिटी का मतलब है उसको उसी पोजिशन में रहने वाली अवस्था या रहने वाला सिचुएशन, तो इसे हम लोग स्टेबिलिटी का नाम देंगे. फिर विस्कोसिटी, कंपैटिबिलिटी, फिल्म कंट्रोल, पेंट कितना विस्कस होना चाहिए, पेंट कैसे कंपैटिबल होना चाहिए, पेंट की फिल्म कैसी बननी चाहिए, कितनी पतली होनी चाहिए, कितना उसका थिकनेस या थिननेस कितना होना चाहिए, और एडहेशन. एडहेशन जो सरफेस या सब्सट्रेट एडहेशन होता है वो कैसा होता है, उसके बाद लेवलिंग कैसा होता होना चाहिए. अब हम लोग आते हैं एडिटिव के तरफ. तो एडिटिव में एनहांसमेंट, मार रेजिस्टेंस, क्यूरिंग एजेंट, सेटलिंग, डिस्पर्शन, एंटी फ्रीज और डीफोमिंग, इन बातों पे ध्यान रखा जाता है. मैंने ये बात पहले भी बताई थी कि डीफोमिंग का मतलब होता है बबल्स फॉर्म नहीं होना चाहिए, एंटी फ्रीज बताया था, डिस्पर्शन बताया था, सेटलिंग बताया था. अब ये पूरे जो प्रेजेंटेशन है या पूरा जो पार्ट है पेंट्स का, इसमें आपको दो शब्द बार बार आएंगे, दैट इज बाइंडर और सॉल्वेंट. लेकिन आपको कंफ्यूज करने के लिए और दो वर्ड्स है यहाँ पर, दैट इज व्हीकल और थिनर. तो हमको इन दोनों को एक साथ इस तरह से समझना है कि व्हीकल और बाइंडर, व्हीकल, ये व्हीकल है और बाइंडर, दोनों का मतलब सेम ही है.
दोनों एक ही एक ये करते हैं, और सॉल्वेंट और थिनर ये दोनों एक ही बात लेते हैं, एक ही मीनिंग लिया जाता है इसमें। अब हम लोग चलेंगे अगले स्लाइड की तरफ। अब नेचर में, इंडस्ट्रीज में जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है पेंट का, वो किस तरह से होता है उसको समझना चाहिए। तो ये जो पेंट का जो ड्रम वाला पिक्चर इधर दिया गया है, ये हम लोग ऑलरेडी पहले पढ़ चुके हैं पहले वाले स्लाइड में। अब हम लोग दूसरे मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस की तरफ आते हैं। तो इसमें यहाँ पर ये मैन्युफैक्चरिंग के केस में आप देखिएगा, इधर पर और व्हीकल दोनों एक ही बात है। देखिए फिर से वही वाली बात मैंने अभी पिछली स्लाइड में कही, तो डोंट कंफ्यूज विद दीज टू वर्ड्स। एंड बाइंडर व्हीकल एंड पिगमेंट बोथ आर पुट इन वन टैंक एंड दैट into the after weighing it is put in this. After that, along with this, solvent is also added for this from upside. So in a weighed quantity, all these things are put in the weighed tank, and after that it is going to mixer. In mixer it is completely agitated and things will go further. The grinder will grind the things, and whenever the thinners are required, then they are added from upside. Thinners and thins, these two things are added, and totally they are collected below in a vessel as a floor washing, and then filtration, and at the last it is going to packaging. So all these things are very important as far as paint manufacture is concerned. Now see just this beautiful poster color. Now here this is pigment, one brightener is added, vehicle is there, again vehicle is nothing but binder, and along with this plasticizer is added, humectant is added, कॉर्न सिरप, हनी, इसमें ये भी ऐड किया जाता है क्योंकि बच्चों वाले पेंट्स होते हैं, और एक्सटेंडर डिस्पर्जन और वाटर कलर। तो जैसा मैंने पहले बताया था कि देर आर टू टाइप्स, वाटर बॉर्न पेंट और सॉल्वेंट बॉर्न पेंट, वैसे ही यहाँ पे भी दो टाइप के क्लासिफिकेशन है। अब हम लोग आगे की तरफ बढ़ते कि पेंट का एनालिसिस कैसे हो। अब पहले पेंट के के डिटेल में जाने से पहले हमें यह समझना चाहिए कि भाई पेंट अगर ठीक से नहीं हो पाया या पेंट की वजह से क्या क्या नुकसान होता है, क्या तकलीफें आती है। तो इसमें जो डिफेक्ट्स और कॉजेस इस टेबल में जैसा दिया हुआ है, पहला है सेटलिंग। पेंट का सेटलिंग नहीं हुआ तो वहाँ पे उसका कॉज क्या रहेगा, वो लो डिस्पर्शन की वजह से वो सेटल नहीं हुआ। पेंट सेपरेशन अगर ठीक से नहीं होता है, डिफेक्ट आता है उसमें, तो उसकी इनकम्पैटिबिलिटी आती है पिक्चर में। फिर उसके बाद नेक्स्ट, अगर फोमिंग ज्यादा हो गया, तो अगर आपने खूब उसको हाई स्पीड से मिक्स किया है और उसमें इनसफिशियंट मात्रा में डी फोमर एडेड है, तो फिर वो प्रॉब्लम आ सकती है। अगर फाउल स्मेल आ रही है और मोल्ड की ग्रोथ हो गई है, अंदर फंगस वगैरह ग्रो हो गए, अंदर माइक्रो ऑर्गेनिजम्स ग्रो हो चुके। फिर उसके बाद हम लोग आते हैं सैगिंग एंड नो टेक्सचर पैटर्न। तो जब बहुत ज्यादा हम लोग वाटर ऐड कर देते हैं, या हमने कभी सैंड को ओमिट कर दिया, या एक्सटेंडर को हमने ओमिट कर दिया, कुछ एक ऐसा पार्ट हमने जो मिस कर दिया, जिसकी वजह से टेक्सचर नहीं बन पाता है। अब हम लोग आते हैं लो विस्कोसिटी। चलिए पेंट गाढ़ा हो गया, लो विस्कस हो गया, फ्लो ही नहीं हो रहा ठीक से, तो अभी क्या होगा। तो इसके एक्सेस सॉल्वेंट उसका रीजन होता है। उसके बाद अगर बहुत ज्यादा हाई विस्कोसिटी हो गई, अब डाले बराबर फ्लो हो रहा है, अब यहाँ पे इनसफिशियंट सॉल्वेंट हो गया, तो पेंट के अंदर एक प्रॉपर सफिशियंट अमाउंट ऑफ सॉल्वेंट होना चाहिए।
हाई स्पीड ग्रेविटी इनसफिशियंट सॉल्वेंट की वजह से होगी, लो स्पीड ग्रेविटी एक्सेस सॉल्वेंट और फोमिंग एजेंट की वजह से होगी, और फॉरेन अगर कुछ अंदर है तो उसके वजह से फॉरेन कंटेमिनेंट विदाउट मैन्युफैक्चर स्पेसिफिकेशन लेड टू द फिल्म डिफेक्ट। फिर उसकी फिल्म में डिफेक्ट आता है, फिल्म में क्रैक्स आ सकती है, यूनिफॉर्म कोटिंग नहीं होगी, ऐसा कुछ ना कुछ उसमें इफेक्ट्स देखने को मिलेगा। इसके बाद चॉकिंग, चॉकिंग जो है दैट इज प्रोग्रेसिव पाउडरिंग ऑफ द पेंट फिल्म ऑन द पेंटेड सरफेस। तो पाउडरिंग जिसे हम कहते हैं, हम लोग कई बार ये शब्द सुनते हैं कि पपड़ी गिर रही है या पाउडर जैसा गिर रहा है पेंट में से, पेंट तो लगा लिया लेकिन पेंट का क्वालिटी हल्का होने की वजह से पाउडर गिर रहा है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, एक्चुअली पॉलीमर डिग्रेडेशन ऑफ द पेंट मैट्रिक्स हो रहा है। एग्जैक्टली, तो पॉलीमर डिग्रेडेशन जो पार्ट है वो नहीं होना चाहिए एक पर्टिकुलर टाइम ड्यूरेशन तक ड्यू टू द एक्सपोजर ऑफ यूवी रेडिएशन। एक्सटीरियर पेंट्स जो होते हैं जो बाहर की तरफ लगाए जाते हैं वो कंटिन्यूस सन के रेज से एक्सपोज होते हैं, जिसमें यूवी रेडिएशन भी होती है। तो कुछ मात्रा में यूवी रेडिएशन के साथ में जब वो इंटरैक्ट होती है तो ये वाली स्थिति आती है। नेक्स्ट है इरोजन। तो इरोजन का मतलब अगेन इट इज अ वेरी क्विक टॉकिंग ड्यू टू द एक्सटर्नल एजेंट लाइक रेनफॉल। ज्यादा रेनफॉल होने की वजह से या ज्यादा वाटर के कॉन्टैक्ट में एक्सटर्नल एनवायरमेंटल कॉन्टैक्ट की वजह से हो सकता है। पीलिंग हो सकता है, पीलिंग मतलब थोड़ी थोड़ी पपड़ी निकलना जो मैंने पहले बताया था। तो क्रैकिंग हो सकता है, पिगमेंट लोकुलेशन हो सकता है। तो इनके लिए जो रीजंस है कि जो इम्प्रॉपर सरफेस ट्रीटमेंट अगर हुआ, ठीक से अगर पेंट करने में नहीं आया, जो पार्ट था वो डैम्प पोर्शन में रह गया, उसको सुखाया नहीं गया ठीक से, फिर उसके बाद जो क्रैकिंग आई वो जब पेंट कोटिंग है उसको क्योरिंग के लिए अलाउ नहीं किया गया, छोड़ दिया जाता है थोड़े टाइम के लिए, एक लेयर डाल के पेंट की छोड़ दिया जाता है, छोड़ने के बाद पूरा सूखने के बाद उसको दूसरा कोटिंग दिया जाता है। तो अगर छोड़ा नहीं गया सपोज, हाँ सूख गया करके हड़बड़ी करके उसको फिर से दूसरा पेंट लगा दिया, तो ये सब पार्ट जो है वो क्यूरिंग के पार्ट, ये क्यूरिंग अगर ठीक से नहीं होती है पेंट की तो भी प्रॉब्लम आ सकती है। फिर पिगमेंट सर्कुलेशन, द पिगमेंट आफ्टर डिस्पर्शन रिवर्ट्स टू अ ग्रेटर और अ लेसर डिग्री व्हेन रब। जब आप उसको रब करेंगे तो वो अलग ग्रेटर डिग्री पे आएगा। और ट्रैकिंग एंड नॉट ड्राइंग, अगर इनसफिशियंट ड्रायर वहाँ पे है, मतलब बारिश का सीजन है, ज्यादा धूप नहीं है, पेंट नहीं सूख पा रहा है, तो हो सकता है उसकी वजह से ये प्रॉब्लम है। तो ये सारी चीजें पेंट में डिफेक्ट होने की वजह से आती है। तो इससे हमको समझ में क्या आता है कि हमारे लिए पेंट का एनालिसिस करना जरूरी है। हमको पेंट जो बनाना है बट जो क्वान्टिटी में चीजें मिक्स होनी चाहिए, सफिशियंट होनी चाहिए, सो दैट each and every property should be maintained in that, okay? अब हम लोग आते हैं next slide की तरफ। अभी इसमें separation of pigment binder and solvent type coating। अब ये जो है ये process, अभी जैसा फिर से यहाँ पे आपके सामने drum है, तो drum में दो type के है, right? solvent bond और water bond। अब इसमें ये process क्या है कि यहाँ पे डिपेंड्स ऑन कोटिंग ऑफ सॉल्वेंट टाइप, कैसा सॉल्वेंट है उसके ऊपर ये डिपेंड करता है। पेंट को डाइल्यूट करना पड़ता है पहले, आफ्टर डाइल्यूशन ऑफ द पेंट इट इज सेंट्रीफ्यूज्ड एंड पिगमेंट इज रिमूव। पहले पिगमेंट को रिमूव कर दिया जाता है। द पिगमेंट कंटेंट इज फाउंड बाय ड्राइंग एंड वेइंग द सेपरेटेड पिगमेंट। फिर इनको अलग से ड्राई किया जाता है, वे किया जाता है और सेपरेट किया जाता है। एंड कंप्लीट सेपरेशन ऑफ पिगमेंट इज नेसेसरी फॉर द एनालिसिस पर्पस। तो जब पिगमेंट पूरी तरह से अलग हो जाएगा तब हमको, अभी ये जो ड्रम है इसमें अगर रेड वाला पोर्शन अगर हम पिगमेंट को पकड़ते हैं तो ये जो रिमेनिंग पोर्शन है सॉल्वेंट, लिक्विड एडिटिव्स, बाइंडर सॉल्वेंट, ये तीनों अलग हो जाएंगे। पिगमेंट के साथ बाइंडर सॉलिड भी साइड में अलग हो सकते हैं। इसके अलावा अब हम लोग आते हैं आइसोलेशन ऑफ पिगमेंट। आइसोलेशन मतलब अलग होना। अब
पिगमेंट का अलग होना क्या होता है, ऑल व्हाइट, अल्ट्रा मैरिन ब्लू, क्रोम येलो, ये सारे जो कलर्स है, ये सारे कलर्स इसके दौरान आते हैं। अब ये कलर क्या होते हैं हमारे अगली स्लाइड में आएंगे। अब इसमें प्रोसीजर क्या है, 15 ग्राम वे करना है सैंपल को बॉटल में, उसमें 50-60 ml एक्सट्रैक्शन मिक्सचर यूज करना है। एक्सट्रैक्शन मिक्सचर डालने के बाद बॉटल को बंद कर देना है, स्क्रू कैप कर देना है। फिर उसके बाद आप उसको सेंट्रीफ्यूज करने डालेंगे। सेंट्रीफ्यूज के दौरान नीचे की तरफ में पिगमेंट जो है, जो भारी होता है, सॉलिड होता है, सेंट्रीफ्यूगेशन के दौरान नीचे सेटल डाउन हो जाता है और ऊपर जो है वो लिक्विड बच जाता है। आफ्टर वेल सेटलमेंट ऑफ सेंट्रीफ्यूज डिकैंटेड, फिर डिकैंट करने के बाद उसमें फिर से 50 ml एक्सट्रैक्शन मिक्सचर डालना, शेक करना होता है। फिर पेंट तब तक शेक करना है जब तक फिर से पिगमेंट उसके अंदर डिस्पोज ना हो जाए। फिर से उसको सेंट्रीफ्यूज करना होता है और फिर से उसको डिकैंट करना होता है। ऐसा ये प्रोसेस दो बार करने के बाद पिगमेंट जो है वो पूरी तरह से अलग हो जाएगा। अब जो पिगमेंट है वो ड्राई होता है करंट ऑफ एयर में और फिर बॉटल का कवर रिमूव करके उसको ओवन में 105 डिग्री सेल्सियस पे ड्राई करने के लिए रख दिया जाता है। तो ये हो गया सेपरेशन पिगमेंट का कैसे किया जाता है। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। सेपरेशन ऑफ पिगमेंट बाइंडर एंड थिनर ऑफ लैटेक्स पेंट्स। अब लैटेक्स पेंट्स का मतलब क्या है, लैटेक्स पेंट्स इज नथिंग बट वाटर बेस्ड पेंट, वाटर बेस्ड पेंट विच इज थिन यूजिंग वाटर। अब पानी के यूज करके भी हम लोग पेंट को थिन बना सकते हैं। अभी ऑयल बेस्ड पेंट के लिए क्या चाहिए, ऑयल चाहिए विच इज यूज्ड एज अ थिनर, ठीक है, और लैटेक्स के लिए वाटर। अब जनरली लैटेक्स जो है, लैटेक्स हैज मच थिकर कंसिस्टेंसी देन द ऑयल बेस्ड वंस, हेंस जो भी हेंस वी विल नीड टू फिल for the it first before the use to ensure even the smooth application on any surface. Thinning latex paint should be done with very proper care. The water का जो paint होता है हमको उसको properly उसमें water addition करना होता है, तब फिल्म बनाना एकदम ठीक से होना चाहिए, otherwise उसमें problem आते हैं। अब thinning of the latex paint प्रॉपर होने के बाद उससे हमको क्या मिलती है, उसकी प्रॉपर विस्कोसिटी मिलती है और ओवर थिनिंग जो है वो भी नहीं होना चाहिए। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट इसमें कि भाई थिनर, अब पेंट थिनर क्या है। पेंट का थिनर एक ऐसा सॉल्वेंट है जो उसको थिन बनाता है। नाउ अ पेंट थिनर इज अ सॉल्वेंट यूज्ड टू थिन ऑयल बेस्ड पेंट्स और क्लीन अप आफ्टर देयर यूज। आप यूज कर लो तो फिर यूज करने के बाद हमको ब्रश वॉश ये सब क्लीन अप करने के लिए थिनर का इस्तेमाल होता है। कमर्शियली जो सॉल्वेंट्स अवेलेबल है पेंट थिनर, वो उसे हम लोग जनरली मिनरल स्पिरिट्स कहते हैं और उसमें उसका फ्लैश पॉइंट जो है वो 40 डिग्री सेल्सियस होता है और इसमें ये कुछ पॉपुलर ब्रांड्स भी है जो चारकोल स्टार्टर के नाम से जाने जाते हैं। अब कुछ कॉमन सॉल्वेंट्स है जो थिनर का काम करते हैं, केमिकल्स जो है वो इंक्लूड करते हैं मिनरल स्पिरिट्स, मिनरल टर्पेंटाइन जिसे कहते हैं, देन एसीटोन, नाफ्था, टोल्यून, मिथिल इथिल कीटोन जिसे मैक कहा गया है और एक और है दैट इज डायमिथिल फॉर्मामाइड। ये सारे जो है ये सॉल्वेंट का काम करते हैं। कुछ में ग्लाइकोल इथर्स का इस्तेमाल होता है, कुछ में ज़ाइलीन का इस्तेमाल होता है, तो डिपेंड करता है कि पेंट कौन सा है उस तरह से ये यूज किया जाता है। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। अब आइसोलेशन ऑफ व्हीकल बाइंडर, दैट इज द प्रोसेस इज कॉल्ड अ सुपर सेंट्रीफ्यूगेशन। अब इसमें द प्रोसीजर इज यू हैव टू टेक 75 ml ऑफ मिक्स पेंट इन अ बाउल इन अ लेबोरेटरी, subject it to centrifuge. अब viscosity, if the viscosity is too high, उसकी viscosity इतनी ज़्यादा है, जो move ही नहीं हो रहा है, paint इतना गाढ़ा है,
यू हैव टू रिड्यूस इट विद द सूटेबल सॉल्वेंट. उसका जो कंसिस्टेंसी है वो ऑर्डिनरी एनामल जैसा, जैसे हम लोग नेल पेंट बोलते हैं ना, उतना उसका विस्कोसिटी होना चाहिए, फ्लो होना चाहिए उसका. फिर उसके बाद रिकॉर्ड करना है सॉल्वेंट एडेड, जितना आप सॉल्वेंट उसमें ऐड करोगे वो आपको उसको वेक करना है. फिर उसके बाद मटेरियल इज रिमूव्ड एट 40,000 आरपीएम अबाउट 80 मिनट्स, देन आइसोलेट द व्हीकल एंड रिमूव इट एंड प्लेस इट इन अ स्टॉपर्ड बॉटल. स्टॉपर्ड बॉटल इसलिए कहा गया है सो दैट इट शुड नॉट इवेपोरेट एंड आइसोलेट द व्हीकल एंड नाउ दिस इज रेडी फॉर टेस्टिंग. अब आगे की टेस्टिंग के लिए ये तैयार है. अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ. किनार को कैसे आइसोलेट किया जाता है? तो किनार को आइसोलेट करने के लिए दो प्रोसीजर है, एक है स्टीम डिस्टिलेशन प्रोसीजर और एक है ऑर्डिनरी डिस्टिलेशन प्रोसीजर. स्टीम डिस्टिलेशन प्रोसीजर का क्या प्रिंसिपल है? स्टीम डिस्टिलेशन इज यूज फॉर द प्योरिफिकेशन ऑफ मिक्सचर्स इन विच कंपोनेंट्स आर टेम्परेचर और हीट सेंसिटिव. जब हीट सेंसिटिव ये चीजें होती है डायरेक्ट स्टीम डिस्टिलेशन का उपयोग होता है. अब इसका प्रोसीजर क्या है? इन दिस द स्टीम इज इंट्रोड्यूस टू द अपैरेटस एंड द टेम्परेचर ऑफ द कंपाउंड आर डिप्रेस्ड बाय वेपोराइजिंग देम एट अ लोअर टेम्परेचर. कम टेम्परेचर पे उसको वेपोराइज किया जाता है. यहाँ पे एक एग्जाम्पल आपको दिया है ये थिनर का. दिस वे द टेम्परेचर सेंसिटिव कंपाउंड्स आर सेपरेटेड बिफोर डिकम्पोजिशन. मतलब कंपाउंड जो है वो हीट की वजह से डिकम्पोज हो उसके पहले ही वो ऐसे टेम्परेचर पे सेट किया जाता है कि वो वेपराइज हो. और ये जो वेपर्स है इसको कलेक्ट किए जाते हैं दूसरे इसमें डिलीवरी ट्यूब से और दूसरे बीकर में या दूसरे कोनिकल फ्लास्क में, और वहाँ फिर वो कंडेंस होकर आपको फिर से लिक्विड के वे में, जैसा हमारा कॉमन डिस्टिलेशन मेथड होता है वैसे वो अगले कोनिकल फ्लास्क में कलेक्ट किया जाएगा या बीकर में कलेक्ट किया जाएगा. द रिजल्टेंट लिक्विड जो मिलेगा हमको इट हैज टू पार्ट्स, वाटर एंड कंपाउंड विच इज देन प्योरिफाइड बाय यूजिंग सिंपल डिस्टिलेशन. अब पानी और सॉल्वेंट दो चीजें उसमें अगर है तो हम क्या करेंगे? वाटर जो है वो उसका बॉइलिंग पॉइंट 100 डिग्री है और जो दूसरा सॉल्वेंट रहेगा अगर इनके 100 डिग्री से कम पे है तो हम उसको नॉर्मल स्टीम डिस्टिलेशन पे लगा के, अब उससे ज्यादा रहेगा तो बहुत अच्छी बात है, तो पहले हम वाटर को ऑपरेट कर लेंगे, वाटर को बाजू में कलेक्ट कर लेंगे और जो सॉल्वेंट है वहां बच जाएगा. और अगर उससे कम उसका ये है बॉइलिंग पॉइंट तो उसका बॉइलिंग पॉइंट सेट करेंगे, पानी वहां रह जाएगा और दूसरा कंपोनेंट उधर चला जाएगा. इस तरह से हम लोग ये दोनों को स्टीम डिस्टिलेशन मेथड यूज करके अलग कर सकते. स्टीम डिस्टिलेशन जो है वो वाइडली यूज मेथड है लार्ज स्केल सेपरेशन के लिए एसेंशियल ऑयल्स फैट्स वैक्सेस और ऑयल. और जो दूसरी मेथड है दैट इज ऑर्डिनरी डिस्टिलेशन प्रोसीजर, तो ये थोड़ा कम यूज होती है बट स्टिल हमारे सिलेबस में है कि हम इसको देखें. आइसोलेशन ऑफ थिनर, अब आइसोलेशन ऑफ यानी कि वोलाटाइल मैटर, फिर से वही बात, ये दो वर्ड्स कंफ्यूज कर सकते हैं आपको. टू प्रोसेसेस अभी जैसा हमने पहले पढ़ा, स्टीम डिस्टिलेशन जो ज्यादा प्रेफर्ड है, फिर ऑर्डिनरी डिस्टिलेशन मेथड. ऑर्डिनरी डिस्टिलेशन मेथड में क्या करना है? टेक अ फ्लास्क इन अ वाटर बाथ कनेक्टेड विद अ वाटर कंडेंसर. इफ लो बॉइलिंग लिक्विड इज देयर देन आइस बाथ लेना है और फिर आइस बाथ का प्रेफर किया जाता है. अगर बॉइलिंग कम हो रहा है तो वाटर बाथ में नहीं होगा, फिर अपने को कम चाहिए. फिर हीट द फ्लास्क till 95% volatile solvent is recovered and care should be taken that non-volatile matter should not decompose. इसे हमको आगे उसका भी analysis करना. अब हम लोग आते हैं आगे की slide पर, that is isolation and determination of figure. अब after dilution of the paint is centrifuged to remove the pigment. Pigment को हमने remove कर दिया. अब pigment जो content है it is determined by drying, weighing सेपरेटेड एज अ पिगमेंट. अब इसका प्रोसीजर क्या है? 15 ग्राम ऑफ सैंपल लिया बॉटल में, एक्सट्रैक्शन मिक्सचर मिक्स किया टू इट, दैट इज 50 टू 60 ml ऐड किया, स्क्रू कैप द बॉटल, प्लेस इट इन अ सेंट्रीफ्यूज. सेंट्रीफ्यूज फिल वेट वेल सेटल्ड, जब उस तब तक वो सेटल नहीं होगा डिकैंट किया उसको. डिकैंट करने के बाद उसमें फिर से आप अपन ने
चुकी है मैंने एसिड मिक्सर डाला ताकि वो रिडिस्पर्स हो जाए, रिडिस्पर्स होने के बाद उसको फिर से सेंट्रीफ्यूज रिएक्शन के लिए किया और फिर डिकैंट लिक्विड जो है उसको साइड वाइज दूसरे कोनिकल ग्लास के बीकर में निकाल के अलग रखते हैं आगे की टेस्टिंग, और जो पिगमेंट होता है उसे ड्राई करते हैं, ड्राई द पिगमेंट पोर्शन बाय पासिंग द करंट ऑफ एयर, उसको कवर करके स्टेट करके अलग रख दिया जाता है और रिमूव द कवर एंड प्लेस इट इन द ओवन फॉर 105 डिग्री सेल्सियस फॉर 2 आवर्स, फिर उसको कूल करना है, वे करना है और उसका परसेंटेज निकालना है कि भाई वो पिगमेंट में कितना मात्रा में परसेंटेज में प्रेजेंट था इस तरह से। तो ये पिगमेंट का पार्ट हो गया। अब पिगमेंट उसमें जो रेड पार्ट जो ड्रम में दिखाया गया है अलग कर दिया गया, अब हमने परसेंटेज वाइज वो भी पता कर लिया कि उसमें कितना है। अब जो दूसरा पार्ट हमारा सेंट्रीफ्यूगेशन के दौरान निकला उससे आगे का फर्दर एनालिसिस होगा। अब हम लोग आते हैं आइसोलेशन एंड डिटर्मिनेशन ऑफ बाइंडर, दैट इज नॉन वोलेटाइल कंटेंट। द बाइंडर बाय इवेपोरेशन ऑफ वोलेटाइल मटेरियल फ्रॉम द आइसोलेशन, प्रोसीजर कैसा है? ऑर्डिनरी सेंट्रीफ्यूज, ये तो बहुत बड़ी मतलब इसमें कोई बहुत बड़ा डील नहीं है, सिंपल। द कंबाइंड द लिक्विड पोर्शन एंड एवेपोरेट ऑन द स्टीम बाथ अंटिल द वोलेटाइल मैटर इज रिमूव, आपको पूरा उसको लिक्विड और सेंट्रीफ्यूगेशन ही करना है, सिंपल। अब इसमें नॉन वोलेटाइल मैटर जो आएगा उसको हम लोग लेते हैं परसेंटेज एनबीएम। अब इसका सिंपल सा फॉर्मूला है ए इक्वल्स टू एनबीएम नॉन वोलेटाइल मैटर और बी इक्वल्स नॉन वोलेटाइल बाइंडर लिखा, तो सी को क्या कहा गया परसेंट बाइंडर, तो 100 माइनस बी अपॉन बी दैट इज इक्वल्स टू 100 माइनस ए अपॉन सी। अब इसको हम लोग रीअरेंज अगर करते हैं तो बाइंडर कंटेंट सी इक्वल्स टू बी माइनस 100 माइनस ए अपॉन 100 माइनस बी। फाइनली जो टोटल पेंट है उसके अंदर अगर पिगमेंट हम निकालना चाहते हैं टोटल पेंट में पिगमेंट कंटेंट, तो परसेंट एनवीएम माइनस सी कर देना है और पिगमेंट कंटेंट इन टोटल पेंट तो ए माइनस बी मल्टीप्लाइड बाई 100 अपॉन 100 माइनस सी, वेल सी इज नथिंग बट परसेंटेज ऑफ बाइंडर। तो इस तरह से ये छोटे फॉर्मूले से हम ये फाइंड आउट कर सकते हैं कि पिगमेंट कंटेंट टोटल पेंट में कितना रहेगा नॉन वोलेटाइल मैटर के साथ में भी लेकर, ये फॉर्मूले से भी हम निकाल सकते हैं, वो फॉर्मूले से भी निकाल सकते हैं। तो एज फार एज न्यूमेरिकल्स इज कंसर्न अगर ये आता है, अगर आपको ध्यान में रखना है याद रख सकते हैं। अब हम लोग आते हैं आगे की तरफ, दैट इज प्लास्टिसाइजर। अब पेंट में प्लास्टिसाइजर्स क्यों ऐड किए जाते हैं? प्लास्टिसाइजर्स ऐसे एडिटिव्स हैं जो इंक्रीज करते हैं उसकी फ्लूइडिटी या प्लास्टिसिटी ऑफ अ मटेरियल। कोटिंग जो फॉर्मुलेशंस है ये जनरली उसके ड्राइंग ऑफ बाइंडर्स नाइट्रोसेल्यूलोज के नाम से जो जाना जाता है रिक्वायर एक्सटर्नल प्लास्टिसाइजर और ऑप्टिमल फिल्म फॉर्मेशन। तो जब फॉर्मुलेशन होता है पेंट का, जब लास्ट में फॉर्मुलेशन किया जाता है तो फॉर्मुलेशन के दौरान ये प्लास्टिसाइजर ऐड करता है तो उसकी फ्लूइडिटी बनाए रखता है और प्लास्टिसिटी बनाए रखता है। अब हम लोग आते हैं आगे, दैट इज दे आर यूज टू कंट्रोल द फिल्म फॉर्मेशन प्रोसेस। तो फिल्म कैसी बननी चाहिए तो इसको कंट्रोल करता है बेसिकली बेस्ड ऑन फिजिकली ड्राइंग फिल्म फॉर्मिंग मटेरियल्स। प्रॉपर फिल्म फॉर्मेशन इज एसेंशियल फॉर, अब ये चार पार्ट्स चार पॉइंट ये बहुत इंपॉर्टेंट है, दैट इज ड्राई फिल्म अपीयरेंस, सब्सट्रेट एडहेशन, इलास्टिसिटी और हार्डनेस। और रोल ऑफ प्लास्टिसाइजर क्या है, क्यों क्या करते हैं? तो इट रिड्यूसेस द एंटायरली एंड प्रिवेंट द फॉर्मेशन सच ब्रिजिंग ऑफ बॉन्ड्स। इन केस ऑफ सिंथेटिक पॉलीमर can be achieved by incorporating or elasticizing segments or monomers which sterically hinders the molecular interaction. जो हमने पहले ही कहा था कि तो अगर हमने वो जो पॉलीमर लिया, अगर वो पॉलीमर के अंदर इंटरनल बॉन्डिंग हो गई या इंटरनली उनके इसमें ब्रिजिंग ऑफ बॉन्ड हो गए तो इसको प्रिवेंट करेगा प्लास्टिसाइजर। मॉडिफिकेशन प्रोसेस इट इज नोन एज इनर प्लास्टिसाइजेशन।
plasticization bullying. For natural products and hard polymers and poor processing are the options. A plasticizer interacts physically with polymer binder molecule without the chemical reaction. Chemical reaction nahi karega, lekin wo uske andar take part karega taki system homogeneous bani rahe. Aur jo specific structure of plasticizer hai, वो ऐसा होता है कि उसके अंदर पोलर और नॉन पोलर मोइटीज अवेलेबल होती है जो उसको रिजल्ट करती है उसका टीजी यानी कि ग्लास कंजेशन टेम्परेचर जिसे हम कहते हैं उसको बरकरार रखती है। अब हाई एफिशिएंसी ऑफ प्लास्टिसाइजर जो है वो ऐसा होना चाहिए कि जिससे वो पेनिट्रेट कर जाए और रेजिन फिल्म फॉर्मिंग कंडीशंस के अंदर वो आगे बढ़े। अब हम लोग आते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। प्लास्टिसाइजर्स जो है वो एडिटिव्स के रूप में ऐड किए जाते हैं फॉर एनालिसिस। और अब इसका जो एनालिसिस होता है इसके लिए कोई स्टैंडर्ड मेथड नहीं है। हम इसको दो तरह से अंडरस्टैंड कर सकते हैं। पेट्रोलियम ईथर जो है विच इज यूज एज एक्सट्रैक्शन सॉल्वेंट टू रिमूव द सिंपल फर्टिलाइजर प्लास्टिसाइजर और सेल्यूलोज नाइट्रेट फॉर्मुलेशन हम कहेंगे। और प्लास्टिसाइजर जनरली जो मिलते हैं उसे हम लोग IR मेथड से एनालाइज करते हैं। आपको IR मेथड जो है वो आगे भी आएंगे और IR स्पेक्ट्रोस्कोपी सभी हम लोगों को पता है कि इसमें IR रेडिएशन जो है एक हमारा जो फंक्शनल ग्रुप डिटेक्शन के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। उस कंपाउंड में कौन सा फंक्शनल ग्रुप है वो पर्टिकुलर रेडिएशन पे वहाँ पे IR एब्जॉर्प्शन पीक्स हमको मिलते हैं और वो पीक्स के बाद को देखते हुए हम लोग ये बता सकते हैं कि ये प्लास्टिसाइजर कौन सा है, इसको हमें एनालाइज कर। अब ये एक हो गया। अब इसके बाद जो दूसरा मेथड है, अब अभी अभी हमने ऊपर लिखा कि पेट्रोलियम ईथर को हम एक्सट्रैक्शन एज अ सॉल्वेंट बोल सकते हैं। तो ये जो चीजें हैं प्लास्टिसाइजर में नाइट्रोसेलुलोज एंड ऑल, ये जो है पूरी तरह से बर्न होने वाले हैं हाइड्रोकार्बन पार्ट। तो हाइड्रोकार्बन पार्ट में GC जो है वो परफेक्ट जाता है। GC के अंदर वो कंपाउंड पूरी तरह से जल जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा और हमको वहाँ पे कंपोनेंट कंपाउंड की पूरी तरह से एनालिसिस मिलेंगे, पीक मिलेंगे और वो पीक के एनालिसिस करने के हम लोग पता लगा सकते हैं कि वो कंपाउंड क्या है। केमिकल क्वालिटेटिव टेस्ट यानी कि जिसे हम स्पॉट टेस्ट मेथड कहते हैं ऑफ अ पर्टिकुलर केमिकल पोर्शन इज ऑल्सो यूज। तो कई बार कुछ नाइट्रोसेलुलोज है फॉर एग्जाम्पल, तो नाइट्रो ग्रुप का कुछ टेस्ट है जो केमिकल टेस्ट है बेसिकली, वो टेस्ट करके भी हम लोग उसमें पता लगा सकते हैं। कुछ स्पॉट टेस्ट जिसे हम कहते हैं, हम लोग जो केमिस्ट्री लैब में जनरली करते रहते हैं। सॉल्वेंट और एडिटिव्स का एक आपको पिक्चर बताया गया, वो जनरली इंडस्ट्रीज में इस तरह से पैकेजिंग होती। नेक्स्ट इसमें हम आते हैं, अभी दो टाइप के एनालिसिस है, एनालिसिस ऑफ व्हीकल, एनालिसिस ऑफ पिगमेंट। अब एनालिसिस जो है अभी आप देखिए फिर से ये जो स्पून में ये हमने पहले प्रीवियस स्लाइड में बताया गया था, पिछले पार्ट में मैंने एपिसोड में बताया था कि ये जो है स्पून से जो गिर रहा है रेजिन फिल्म फॉर्म कर रहा है। तो इट मे कंटेन द ड्राइंग ऑयल सिंथेटिक नेचुरल रेजिन। इनके अंदर जनरली क्या होता है, हाई मॉलिक्यूलर वेट पॉलीमर और इसका जो एनालिसिस कैरी आउट होता है वो सेम एज दैट ऑफ पॉलीमर। पॉलीमर को जैसा ट्रीट किया जाता है वैसे ही इसका ट्रीटमेंट होता है, इसका भी आइडेंटिफिकेशन वैसे होता है। कौन सी टेस्ट है जनरली, केमिकल स्पॉट टेस्ट और IR मेथड एब्सॉर्प्शन मेथड। तो IR मेथड मैंने जैसा अभी आपको बताया कि फंक्शनल ग्रुप डिटेक्शन के इसमें बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है हमारे लिए। और ये फंक्शनल ग्रुप टेस्ट जो है हम लोग फंक्शनल ग्रुप्स को इजीली आइडेंटिफाई कर सकते हैं IR स्पेक्ट्रोस्कोपी मेथड की जो है हेल्पफुल। अब हम लोग आते हैं इस पे एनालिसिस ऑफ द पिगमेंट। तो अभी एनालिसिस ऑफ पिगमेंट, पिगमेंट क्या करता है, इट प्रोवाइड द हाइडिंग पावर। वो इसमें पिगमेंट क्या ग्लॉस से मैट पे वेरी करता है। अब इसको एनालाइज कैसे करते हैं, अभी आपको याद होगा मैंने पिछले स्लाइड में एक छोटी छोटी बॉटल्स विद ब्यूटीफुल कलर्स और दैट पाउडर्स विच आर शोइंग दिस। ये जो है प्रिलिमिनरी टेस्ट के आप केमिकल टेस्ट हमको करनी है कि भाई वेदर इट इज अ सोलुबल और इनसोलुबल इन HCl और से एसिटिक एसिड
NaOH, बाइकार्बोनेट, कार्बोनेट, ये सारे जो केमिकल्स है इसमें ये सोलिबिलिटी है या नहीं है, सोलिबिलिटी नहीं है तो इसमें क्या रहेगा, कैसे जाएगा। तो सिंपल जो केमिकल टेस्ट है जो लेबोरेटरी में हम लोग करते हैं वो करने हम इसकी फर्स्ट ये क्वालिटी फाइंड करते हैं। क्वालिटी फाइंड होने के बाद हम उसके अंदर एलिमेंट देखेंगे, तो एलिमेंट में केमिकल वेट मेथड्स का इस्तेमाल होता है और फॉर द डिटर्मिनेशन ऑफ द पिगमेंट। इसके अलावा एक्सरे फ्लोरोसेंस स्पेक्ट्रोग्राफ और दूसरा फ्लेम फोटोमेट, ये दोनों मेथड्स भी इस्तेमाल होती है। और इसके बाद IR मेथड जो है, एडिट स्पेक्ट्रोस्कोपिक मेथड एंड डिफ्रैक्शन मेथड, इसमें IR मेथड्स में डिफ्रैक्शन पैटर्न्स देखे जाते हैं। डिफ्रैक्शन पैटर्न्स से हमको पता चल जाता है कि वो पर्टिकुलर पिगमेंट जो है वो ऐसा ही डिफ्रैक्शन पैटर्न देगा, तो फिर उसको मैच करते हुए वो हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं कि कैसा पिगमेंट है या कौन सा पिगमेंट। अब हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं इसका जनरल। अब हम लोग आते हैं आइडेंटिफिकेशन। तो अब ये जो है हमारे कंपैरेटिवली कंप्लीट सिलेबस का जो आगे का पार्ट, दैट इज एनालिसिस ऑफ वाइट एंड टिंटेड पिगमेंट, आउटलाइन द जनरल प्रोसीजर, HCl इनसोल्युबल, टिटानियम ऑक्साइड, टोटल लेड, एसिड सोल्युबल Al and Fe, सोल्युबल Ca, टोटल Zn, एंटीमनी ऑक्साइड Sb2Sb3 एंड टोटल कार्बोनेट, टोटल सल्फर। अब हम लोग आते हैं व्हाइट पिगमेंट, आपको दिख रहा है यहाँ पे व्हाइट पिगमेंट, व्हाइट पाउडर। अब ये जो व्हाइट पिगमेंट और पाउडर होते हैं, दीज आर जनरली टिटानियम एंड जिंक या फिर एंटीमनी या लेड, ये चार कंपोनेंट्स, चार जो हम लोग मेटल एटम्स आयंस देखने को मिलते हैं इसमें। प्रेजेंटली जो व्हाइट पिगमेंट्स होते हैं इसमें ये होता है, और टिटानियम ऑक्साइड TiO2 जो होता है ये ज्यादातर यूज होता है। अब टिटानियम ऑक्साइड को क्यों यूज, बिकॉज अब इसमें पेंट फिल्म ओपेक जो क्वालिटी है वो बहुत अच्छी है, बाय डिफ्यूजली रिफ्लेक्टिंग लाइट, और लाइट को बहुत अच्छी तरह से रिफ्लेक्ट करता है, इस वजह से यूज। दिस रिफ्लेक्शन अकर्स बिकॉज व्हाइट पिगमेंट डिस्पर्सेस और बेंड द लाइट। इफ देयर इज इनफ व्हाइट पिगमेंट इन द पेंट फिल्म then almost all the visible light striking it except very small amount is absorbed and will be reflected, sari light reflect ho jayegi and the film will appear as opaque, aur humko opaque film dikhai deti hai, white and bright. The primary control of opacity and brightness, so opacity aur brightness barkarar rakhne ke liye TiO2 add hota hai, aur iske sath mein the film depends on the scattering of the light. Scattering of the light means bending of light, and things light can be bent by the surface refraction or by reflection or by diffraction. So is wajah se yahan pe TiO2 ka istemal hota hai. Aur jaisa ki maine bataya tha ki iske alawa jo white pigment hai usme dusre metal atoms bhi use ho sakte hain, jaisa ki yahan pe diya gaya hai, lead bhi use ho sakta hai, zinc bhi use ho sakta hai, antimony bhi. और एक लिथोफोन करके भी होता है जो बहुत इम्पोर्टेंट है, जिसमें BaSO4 के साथ ZnS का एडिशन होता है एट ए टाइम, तो ये दोनों को जब एक साथ लेते हैं तो उसको लिथोफोन बोलते हैं। और लेड कार्बोनेट, दैट इज 2PbCO3.PbOH2, तो लेड हाइड्रोक्साइड और लेड कार्बोनेट दोनों का साथ क्रिस्टलाइज मिक्सचर बोल सकते हैं आप इसको। अब हम लोग आगे की तरफ आते हैं, आगे की तरफ में भी एक छोटा सा ट्री डायग्राम है, बोलने को छोटा सा है लेकिन है बहुत कॉम्प्लिकेटेड, कि एक वाइट पिगमेंट है, जैसा हम लोगों ने इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बेसिक रेडिकल टेस्टिंग, फर्स्ट ग्रुप रेडिकल, सेकंड ग्रुप रेडिकल, जैसे हम स्टेप वाइज करते हैं, पहले H2S ऐड करते हैं, फिर पहले फर्स्ट ग्रुप देखते हैं, फर्स्ट ग्रुप के बाद हम लोग H2S ऐड करते हैं, फिर H2S के बाद उसका मेटल एटम्स देखते हैं, और वो होने के बाद हम थर्ड ग्रुप की तरफ पढ़ते हैं, H2S को बॉयल ऑफ कर लेना, सेम वे में सेम टाइप का प्रोसेसर कुछ इधर भी इस तरह से ही है।
वो एनालॉजी सिर्फ हमको ध्यान में रखनी है और वैसे फिर हम ये आगे आगे की तरफ बढ़े। व्हाइट पिगमेंट लिया हमने, जो सैंपल है उसके अंदर एचसीएल डाला, अगर वो उसके अंदर सोल्युबल है व्हाइट पिगमेंट, तो फिर इसका मतलब उसके अंदर लेड है, कैडमियम है, AlZnSb, और अगर वो इनसोल्युबल है तो इसका मतलब उसके अंदर टिटेनियम है। अब टिटेनियम बोले तो सिंपल आपके दिमाग में आ जाना चाहिए कि ये व्हाइट पिगमेंट की तरफ बढ़ेगा, BaSO4 सिलिका और सिलिका। तो जनरली व्हाइट चीजें जो है इनसोल्युबल की तरफ जाएंगी, है ना। अब हम लोग आते हैं सोल्युबल की तरफ। सोल्युबल में क्या दिख रहा है, सोल्युबल में अभी और आपको HCl ऐड करना है। HCl आपने और ऐड किया, PPT मिला, कुछ पार्ट सोल्युबल रह गया। जो PPT अगर रहेगा तो वो लेड का PPT है, आपको पता है। और फिर सोल्युबल में जो चला जाएगा CD, Al और Fe। अब ये जो है इसमें आपको NH4OH डालना है और HQS पास करना है। ये होने के बाद फिर से अगर आपको PPT मिलती है, इसका मतलब वो Al या तो Fe की होंगी, और अगर उसमें सोल्युबल है तो CD, इस तरह से। और ये जो है यहाँ पे इनसोल्युबल जो TiO2BaSO4 मिला, इसको आप फर्दर अगर HCl ऐड किया और उसमें HQS पास किया, अगर वो सोल्युबल रह गया तो ये पार्ट आ जाएगा। PPT है तो इसका मतलब वो टिटेनियम है, अलग कर लिया जाएगा। अब PPT जो इसमें HQS पास करने के बाद फिर से PPT मिलती है अपने को, तो PPT के अगर मिल रहा है तो देन दैट इज इट इज हैविंग BaSO4 सिलिका सिलिकेट, और सॉल्यूशन अगर आता है तो फिर उसमें आपको NH4OH और HQS पास करना होगा नेक्स्ट ग्रुप के लिए फर्दर। और अगर फिर PPT मिल रहा है तो बेरियम है, और फिर फर्दर अगर सॉल्यूशन मिलता है उसमें सिलिका या सिलिकेट है। अब इन सब के दौरान ZN और एंटीमनी को अलग से सेपरेटली देखा जाता है। तो ये वाला जो चार है, ये जो आपको ट्री डायग्राम है, एक बहुत इम्पोर्टेंट मायने रखता है। इसमें सभी मेटल कवर हो रहे करीब करीब, और कहाँ कहाँ फिट बैठ रहे व्हाइट पिगमेंट से आपको समझ में आ जाए। हम लोग चलते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। व्हाइट पिगमेंट या टिल्टेड पेंट, तो ये सेम जो है उसका फर्स्ट पार्ट है। व्हाइट पिगमेंट में HCl डाला, उसको दो पार्ट में डिवाइड किया, कुछ सोल्युबल रह गया, कुछ इनसोल्युबल रह गया। इनसोल्युबल रह गया उसको, इसका मतलब उसके अंदर TiO2 है। सोल्युबल जो हो गया उसमें कार्बोनेट नहीं है, ये जाहिर होता है और आंखों से दिखता है जनरली। और इवोल्यूशन ऑफ CO2 जो है वो इट इंडिकेट्स द प्रेजेंस ऑफ बेसिक लेड कार्बन। अगर लेड कार्बोनेट रहेगा तो इसका मतलब CO2 इवॉल्व होगा तो हमको पता चल जाएगा। और इवोल्यूशन ऑफ सल्फाइड अगर हमको दिखता है तो इसका मतलब उसके अंदर ZnS है या कैल्शियम एज अ CaS, तो डिपेंड करता है इसमें। तो इस तरह से इसको सिंपल HCl सोल्यूबल इनसोल्यूबल और पर्सनली उसको व्यूइंग से, उसके जो केमिकल मेथड्स है उसको ध्यान से ऑब्जर्व करने से हम उसको एनालाइज कर सकते हैं। अब हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं, दैट इज HCl इनसोल्यूबल पार्ट है। तो अब उसको क्या करते हैं, 0.1 से लेके 1 ग्राम तक 250 ml बीकर में लेना है, मॉइस्ट करना है विद अ फ्यू ड्रॉप्स ऑफ एल्कोहल, और उसमें 40 ml 1:1 पोर्शन में HCl ऐड करना। फिर उसको वॉच ग्लास से कवर करना है, उसको बॉइल ऑफ करना है 10 मिनट तक, फिर इवेपोरेट करना है, कंटेंट्स को पूरा ड्राई होने देने तक, फिर हीट करना है उसको 150 डिग्री सेल्सियस तक फॉर 1 आवर टू डिहाइड्रेट द रेसिड्यू, वो पूरा रेसिड्यू हटने तक। फिर मॉइस्ट करना है उसको फिर से 4 ml HCl के साथ, फिर उसको डाइल्यूट करना है 100 ml वाटर के साथ, फिर वॉश करेंगे हम उसको 100 ml हॉट वाटर से, और फिर सेव करेंगे, फिल्ट्रेट को सेव करेंगे फर्दर एनालिसिस के लिए, और जो ऊपर जो रेजिड्यू लेफ्ट आउट है उसको इग्नाइट करना है पेपर पैड क्रूसिबल में लेकर कूल करना है। वही का 1% इनसोल्युबल जो मटेरियल है उसको निकालने के लिए हमारे पास फॉर्मूला है, दैट इज वेट ऑफ रेसिड्यू मल्टीप्लाइड बाय 100 अपॉन वेट ऑफ पिगमेंट, तरह से हम लोग उसको फाइंड आउट कर सकते हैं। अब हम लोग आगे की तरफ बढ़ते हैं, दैट इज TiO2। TiO2 का हम लोग कैसे एस्टिमेशन करते हैं, अमोनियम थायोसाइनेट लेते हैं और एज अ इंडिकेटर और FS सॉल्यूशन ट्रांसफर करना है HCl इनसोल्युबल मैटर को कॉनिकल फ्लास्क में, 7-9 ग्राम अमोनियम सल्फेट लेना है और 20 ml कॉन्सेंट्रेटेड HCl को मिक्स करना है, हीट करना है, और प्लेट में
तक पूरे फ्यूम्स निकलने जाते हैं। फिर ऐड करना है 120 ml वाटर, 30 ml कॉन्सेंट्रेटेड एचसीएल, तो हीट करना है, बॉइल करना है और उसको हीट से रिमूव करना है। फिर उसको कवर करना है, ऐसे कवर करना है जो टू होल कॉर्क हो उसमें, और एक में डिलीवरी ट्यूब डालना है और दूसरे से ग्लास रॉड डालना है जिसमें कॉटन लगा हो दूसरे एंड पे, और उसमें एल्यूमिनियम फॉइल होने देना पड़ेगा एट द बॉटम, और ये कूल होने देना है 80 डिग्री सेल्सियस तक वाटर बाथ के अंदर। बाई कार्बोनेट सोल्यूशन जो है उसको साइफन से ऐड करना है ठंडा होने के दौरान, और विदड्रॉ करना है एंड वॉश डाउन द सफर्ड असेंबली विथ वाटर। फिर उसके बाद उसमें इंडिकेटर डालना है अमोनियम थायोसाइनेट, और फिर उसको साइट्रेट करना है एफएल सॉल्यूशन, दैट्स फेरस अमोनियम सल्फेट सॉल्यूशन, टिल स्ट्रॉ येलो कलर इज ऑब्टेन। तो ये सिंपल एक टाइट्रेशन मेथड है। टाइट्रेशन मेथड से हमको पता लगा सकते हैं इसमें विटामिन है और है कितना है, दैट इज आल्सो इम्पोर्टेंट। अब हम लोग आते हैं वर्सटाइल लेड की तरफ। अभी देखिए एक ब्यूटीफुल पिक्चर है आपके सामने, कलरफुल, ठीक है। उसमें हमको येलो से लेकर पूरे रेड, मरून और डिफरेंट टाइप्स ऑफ येलो टू ऑरेंज कलर, इस तरह से आपको शेड्स मिल रहे, है ना। तो अभी ये सारे के सारे कलर जो मिल रहे हैं हमको, आप देख सकते हो व्हाइट लेड पिगमेंट, रेड लेड पिगमेंट जिसे हम सिंदूर कहते हैं, क्रोम येलो पिगमेंट, क्रोम रेड पिगमेंट, टर्नर्स येलो पिगमेंट, येलो लेड मोनोऑक्साइड, ये सब जो है वो देखिए लेड एक अकेला एक अपना ये एक मेटल ऐसा है जो इतने डिफरेंट कॉम्बिनेशंस पे इतने डिफरेंट और ब्यूटीफुल कलर्स, लाइट से लेकर डार्क पूरा लाइट राइट फ्रॉम येलो टू ऑरेंज एंड ऑरेंज टू रेड, उसका कलर इंटेंसिटी बढ़ते जाता है और इतना वर्सटाइल हमको कलर दिखाता है। तो इसके लिए मैंने आपको छोटा सा यहाँ पे नेल कटर एक एग्जाम्पल दिया है स्लाइड में, कि नेल कटर कैसा मल्टीपल यूजेस देता है, वैसे ही हमारा लेड जो है वो मल्टीपल कलर्स दिखा रहा है। तो लेड जो है, लेड क्रोमेट, लेड ऑक्साइड, लेड मोलिब्डेट, लेड सल्फेट, ये सारे लेड बेस्ड पिगमेंट्स आर समटाइम्स आर यूज्ड अलोन और समटाइम्स दे आर यूज्ड इन कॉम्बिनेशन। लेड क्या करता है, इट इज एडेड इन द पेंट टू एक्सेलरेट द ड्राइंग प्रोसेस। अब सबसे बड़ी खूबी लेड की ऐसी है कि वो पेंट को ड्राई होने में मदद करती है एंड मेंटेन अ फ्रेश अपीयरेंस, और उसके अंदर एक फ्रेशनेस बरकरार रहती है एंड रेजिस्ट द मॉइस्चर एंड कॉजेस दैट कॉजेस करप्शन, मॉइस्चर को दूर रखती है ताकि एटमॉस्फेरिक मॉइस्चर अंदर जाएगा तो पेंट उसको जाने नहीं देगा, और वही मेन पेंट का उद्देश्य है। अभी जैसे सपोज लोहे का कोई या जिंक या कोई अलॉय है जिसका इंस्ट्रूमेंट अलॉय का इंस्ट्रूमेंट बना हुआ है और उसके ऊपर हमने पेंट किया हुआ है, तो वो पेंट का पर्पज ही है कि बाहर के ऑक्सीजन को अंदर ना आने दे, कि वो अलॉय जो है वो करोजन ना हो और उससे वो बचा रहे, तो पेंट का पर्पज पूरी तरह से सॉल्व हो गया। तो वहां पे एकदम ऊंचे दर्जे के पेंट यूज होते हैं। तो यहाँ पे इट रेजिस्ट द मॉइस्चर ऑल्दो द लेड हैज बीन बैंड द हाउस होल्ड पेंट पेंट्स में लेड का इस्तेमाल नहीं होता है, इसीलिए हम लोग बोलते हैं कि जैसे घर में एक बार एक कोटिंग मार दिया तो थोड़ा रोकना पड़ता है ड्राई होने दे पेंट्स को, और ये जो है रोड मार्किंग्स में यूज होता है कई बार। आपको पता है येलो कलर है रिफ्लेक्टर है आपके ट्रैफिक लाइट्स में, सिग्नल्स के आसपास जो नीचे जमीन पर एक येलो लाइन दिखाई देती है वो रात को रिफ्लेक्ट होती है, तो ये इसमें टिटानियम TiO2 और लेड ये दो का इस्तेमाल बहुत वर्सटाइल रूप में होता है। लेड इज अ वेरी वर्सटाइल मेटल एटम विच इज बीइंग यूज्ड इज गिविंग मल्टी कलर्स अपीयरेंस टू अस। यस, सो कमिंग टू नेक्स्ट स्लाइड नाउ, लेड जो है लेड का एनालिसिस कैसे करना है, दैट इज अ सिंपल प्रोसेस। लेड इज प्रेजेंट इन अ वाइट प्रेजेंट इन वाइट पिगमेंट ऑल्सो। लेड एंड कैल्शियम जो है ये दोनों अगर प्रेजेंट रहते हैं तो पहले उसमें से लेड को रिमूव करना होगा
और लेड को अलग से क्वांटिटेटिवली डिटरमाइन करना होगा. और फिर आप करना क्या है इसमें, NH4OH ऐड करना है फिल्ट्रेट में, HCl इनसोल्युबल रहेगा तो पेंट पीपीटी रहेगा, ऐड 2 ml कॉन्सेंट्रेटेड HCl, डाइल्यूट करना है 200 ml और फिर उसमें H2S पास करना है. लेड जो रहेगा लेड सल्फाइड बदल जाएगा और वो रिमूव हो जाएगा. अब आगे बढ़ेंगे, आप पीपीटी को सेटल होने देंगे, वॉश करेंगे वाटर से, फिर रिटेन करेंगे फिल्टर फिल्ट्रेट को, उसमें या तो एल्यूमिनियम होगा या आयरन होगा. अब इसमें फिर हमको फर्दर बॉइल करना है उसको फिल्टर पेपर विद द पीपीटी, डाइल्यूट HNO3 उसमें ऐड करना है, PBS डिजॉल्व होने तक फिल्टर करना है, वॉश करना है पीपीटी को हॉट वाटर. उसके बाद फर्दर 10 ml कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4, इवेपोरेट द फ्यूम्स ऑफ H2SO4, कूल इट एंड देन 75 ml डिस्टिल्ड वाटर ऐड करके फिर उसमें 75 ml 95% इथेनॉल ऐड करना है. फिर उसको स्टैंड करना है 1 घंटे के लिए, फिल्टर करना है ब्लूच क्रूसिबल से, वे करना है, ड्राई करना है, इग्नाइट करना है और फॉर द 600 डिग्री सेल्सियस तक, और लेड लेड सल्फेट के रूप में अलग पीपीटी के रूप में आप मिल जाएगा. अरे ऊपर की तरफ मैंने फॉर्मूला दिया परसेंटेज पीपीटी का, इस तरह से हम लोग ये फाइंड आउट. अब हम लोग आते हैं जिंक की तरफ. तो जिंक नाम से ही समझना आता है, ये ऐसा मेटल आइटम है जो कॉम्प्लेक्स बनाता है. इसके लिए इसी का इस्तेमाल लेते हुए हम लोग क्या कहते हैं, कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक टाइट्रेशन बोलते हैं. इसके प्रोसेस से हम लोग ये, हमको यहाँ पे लिगैंड और मेटल आइटम, मेटल और लिगैंड कॉम्प्लेक्स, इस एनालॉजी को साथ में लेते हुए यहाँ पे टोटल जिंक को लेने हैं. तो EDTA मेथड यूज करेंगे इधर. जब जिंक सल्फाइड अगर एब्सेंट है तो ये मेथड यूज होगा, जब जिंक सल्फाइड प्रेजेंट रहेगा तो ये मेथड यूज होगा. अब इसमें यहाँ पे आपको टाइट्रेशन मेथड हमने हमको मालूम है, और ये अगर कॉम्प्लेक्सोमेट्रिक टाइट्रेशन है तो डेफिनेटली यहाँ पे EDTA यूज होगा. EDTA यूज होगा तो एसिड है, एसिडिटी बढ़ेगी तो फिर एसिडिटी को अरेस्ट भी करना होगा, तो उसके लिए फिर बफर सोल्यूशन का इस्तेमाल होगा और फिर बफर डाला जाएगा. तो द मेथड इज वेट 130 mg ऑफ सैंपल, 2 g ऑफ डाइसोडियम हाइड्रोजन फॉस्फेट एंड बफर सोल्यूशन एंड स्टॉपर इट और 15 मिनट रुक जाए. फिर उसके बाद उसको फिल्टर करिए, वॉश करिए 200 ml बफर के साथ में, और फिर 10 g ऑफ डाइसोडियम हाइड्रोजन फॉस्फेट ऐड करना है, फिर 2 g इंडिकेटर डाल के एनडीटी के साथ पैकेट. ये एक मेथड है. दूसरा, अगर ZNS प्रेजेंट है के अंदर तो फिर 150 g लेना है सैंपल को, 250 ml बेकर में, और फिर 125 ml HCl डालना है, हीट करना है उसको, पूरा रिमूव हो जाने तक. जिंक सल्फेट है, सल्फाइड है ना, तो उसका सल्फर जो है वो रिमूव एक्सपेल आउट हो जाना चाहिए. फिर उसको कूल करना है 2 ml 85% क्लोरोफ्लोर ऐड करना है, 35 ml कॉन्सेंट्रेटेड HNO3, फिर बफर डालना है, फिल्टर करना है, वॉश करना है बफर के साथ, फिर 10 g सोडियम हाइड्रोजन फॉस्फेट ऐड करना है, और फिर फर्दर जो है तो ZNO जो है वो इस फॉर्मूले से निकाला जाएगा, ZNO जो है वो इस फॉर्मूले से निकाला जाएगा. ये जो मेथड्स है टोटल ZNO में इस्तेमाल होंगे. अब हम लोग आएंगे एंटीमनी ऑक्साइड की तरफ. ये सिंपल एनालिसिस मेथड्स है जो हमको लैब में अप्लाई करना है. इसमें प्रोसीजर ये है कि 0.1 से लेके 1 g जो है वो पिगमेंट लेना है, 500 ml कॉनिकल फ्लास्क पे, 15 ml डिस्टिल वाटर लेना है, 25 ml HCl, कवर इट विद द वॉच ग्लास, हीट इट ऑन द स्टीम बाथ फॉर 15 minutes, देन यू 25 ml डिस्टिल वाटर, देन 15 ml H2SO4, बॉइल फॉर 2 minutes, देन कूल इट 5 to 10 degree Celsius तक उसको लाना है, फिर टाइट्रेट करना है विद 0.1 नॉर्मल KMnO4 सॉल्यूशन के साथ जब तक पिंक कलर आ नहीं जाता. Sb2S3 जो है वो कैसे निकाला जाएगा, KMnO4 मल्टीप्लाई 10 मल्टीप्लाई 0.7 100 अपॉन जब, और ये जो एंटीमनी ऑक्साइड सल्फाइड जो है वो इस तरह से वाइट पाउडर के रूप में कट करेगा. अब ये जो है टोटल कार्बोनेट, अब ये यहाँ पे फोटोग्राफ छोटा सा दिखाया गया, ये बेसिकली आपको सेपरेटिंग फनल दिखाने के लिए दिखाएंगे. तो इसमें 1 to 2 g ऑफ पिगमेंट लेना है, ट्रांसफर इन अ ड्राई फ्लास्क,
कनेक्ट द इवोल्यूशन फ्लास्क, उसके बाद 100 ml HNO थ्रू द सेपरेटिंग फनल से डालना है, हीट इट टू बॉइल फॉर 5 मिनट्स, देन रिमूव द क्लिट इन द डेसिकेटर. अभी क्या एप्लीकेशन क्या है, लैटेक्स पिगमेंट जैसे बॉडी पिग एज अ बॉडी पिगमेंट, पिगमेंट का बॉडी है एक्चुअली, इट हैज फिलिंग इफेक्ट, फिलिंग का इफेक्ट देता है वो, और यूनिफॉर्म कोटिंग होती है और वाइट दिखता है. It can improve the strength, water resistance, dryness and scrub resistance of the painting film and improve the color retention and reduce the cost and usage from 10% to 50%. इतना cost में फर्क पड़ता है. तो इस तरह से total carbonate का explanation है. अब हम लोग आते हैं acid soluble Al और Fe की तरफ. तो जब Al और Fe दोनों रहेंगे तो then उसमें हम लोग इट कैन बी पॉसिबल बाय दिस मेथड, उसको पहले क्या करना है, बॉईल करना है, उसका स्ट्रेस पूरा रिमूव करना है, ब्रोमीन करना है, फिर उसको बॉईल करना है, उसके बाद मिथिल रेड इंडिकेटर डालेंगे, फिर उसको बेसिक बनाएंगे NH4, फिर फिल्टर करेंगे, वे करेंगे, पिपरी ऑक्साइड के रूप में बन जाएगा Fe और Al, जो फिल्ट्रेट रहेगा उसको फर्दर कैल्शियम के लिए रखा जाएगा और आगे डेटा पार्ट 2 और 3 के रूप में इसको वे किया जाएगा. अब एसिड सोल्युबल जो CA है उसको फर्दर इट इज एस्टिमेटेड बाय फिर से कॉम्प्लेक्सोमेटर टेस्ट. आपको बता आपको पता होना चाहिए कैल्शियम और जिंक ये 2 ऐसे मेटल आइटम्स हैं जिसको हमें कॉम्प्लेक्सोमेटर टेस्ट से फाइंड आउट किया जाता. फिर उसके बाद हमको न्यूट्रलाइज करना है उसको, और न्यूट्रलाइज करने के बाद में 10 ml एक्सेस NH4OH और H2S से ये देखा जाता है, फिल्टर करना है बीकर में और उसको एसिडिफाई करना. तो फर्दर अब एनालिसिस ऑफ कलर पिगमेंट. अब ये जो फिगर है बहुत ध्यान से आप देखिए, अब ये जो ब्लैक है वो कार्बन ब्लैक से बना हुआ है, पर यहाँ पर वाइट जो दिख रहा है उसमें टिटेनियम डाइऑक्साइड है, एंटीमनी ऑक्साइड दैट इज Sb2O3 और जिंक ऑक्साइड दैट इज Zn. कोबाल्ट अगर है तो कोबाल्ट फॉस्फेट इट विल शो वायलेट कलर, अल्ट्रामेरिन ब्लू है तो उसमें सोडियम सिलिकेट सोडियम एल्यूमिनियम सिलिकेट के फॉर्म में है, क्रूशियम ब्लू भी हो के रूप में भी हो सकता है वो कोबाल्ट भी हो सकता है. इस तरह से अलग अलग मेटल आइटम अलग अलग क्रोमियम जो है वो ग्रीन कलर ज्यादा देता है, फिर उसके बाद क्रोमियम जो है वो अलग रूप से जो हाइड्रोक्साइड बना रहा है तो फिर वो डार्क ग्रीन कलर दे रहा है, येलो कलर के लिए येलो जैसा. और ये जो कलर्स है यहाँ पे लिस्ट और उसके फॉर्मूले हैं. इनऑर्गेनिक कंपाउंड एज अ पिगमेंट इन द पेंट इट इज यूज्ड एज शोन इन. तो ये जो है ये सबसे ज्यादा आपको अलग अलग वैरायटी के कलर देते हैं. अब यहाँ पे नंबर ऑफ पिगमेंट्स है, तो ये जो कलर्ड पिगमेंट्स है ये आपको कलर क्यों दे रहे हैं, इसका बेसिक रीजन क्या है. इसका बेसिक रीजन ये है, we see the colors depending on which wavelength of the light is not absorbed by the compound. Basic chemistry इधर लाई करती है और उसके अंदर क्या है d और by 2 electrons ये जो बात है. Many of these compounds are colored due to absorption of light energy by the electrons in the d orbital subshells and we see the color depending on which wavelengths of light are not absorbed by the compound. So, ये main इसके basic है जो आपको पता होना चाहिए, तो फिर हम समझ सकते हैं कि इसमें मल्टीपल कलर्स कैसे दिखाते हैं. अब हम लोग आते हैं लास्ट दैट इज ब्लैक पिगमेंट की तरफ. ब्लैक पिगमेंट कार्बन ब्लैक, ब्लैक में भी देखिए अब 3 शेड्स हैं. कार्बन जो है इसका प्रोसीजर क्या है, वे 1 gram ऑफ पिगमेंट ट्रांसफर पोर्सलिन डिश में डालना है, 2 drops ऑफ अल्कोहल डालना है, 20 ड्रॉप्स ACS के निकल डालना है, कवर करना है उस 3 बार में 15 मिनट के लिए उसको रखना है, रिमूव करना है कवर को तो एवापोरेट होना है ड्राइनेस तक, मॉइस्ट करना है उसको 2 drops ऑफ HCl के लिए, फिर 5 ml वाटर डाल बॉइल करना है, फिल्टर करना है, वे करना है कुछ कुछ वॉश इट वे सर.